ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે સામાજિક ન્યાય પરિષદનું આયોજન પ્રોગ્રેસિવ ફાઉન્ડેશન ઓફ હ્યુમન રાઇટ દ્વારા ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે સામાજિક ન્યાય પરિષદનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. ગાંધી જયંતિ નિમિત્તે આ કાર્યક્રમ યોજાયો હતો, જેમાં પ્રોગ્રેસિવ ફાઉન્ડેશન ઓફ હ્યુમન રાઇટ PFHR દ્વારા ગાંધીનગર સ્થિત ઇન્ફોસિટી ક્લબ રિસોર્ટ ખાતે સામાજિક ન્યાય પર ગાંધી સ્વચ્છ ભારતની આત્મનિર્ભર ભારત અને સામાજિક ન્યાય રાષ્ટ્રીય પરિષદનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું. મહાત્મા ગાંધીને સમર્પિત આ પ્રસંગમાં તમામ રાજ્યો અને UTSમાંથી PFHRના સભ્યો પ્રતિનિધિઓ આ કાર્યક્રમમાં હાજરી આપી હતી, સામાજિક ન્યાય પર તેમના વિચારોનું યોગદાન આપ્યું હતું. 2006માં ગાંધીનગર ગુજરાત સ્થપાયેલી અને બોમ્બે પબ્લિક એક્ટ 1950 અને નીતિ આયોગ ટેક્સટાઇલ મંત્રાલય ભારત સરકાર હેઠળ નોંધાયેલ PHFR વંચિતોના ઉદ્દેશ માટે જોરશોરથી અને અવિરતપણે લડત આપી રહ્યું છે, જે અંતર્ગત માનવાધિકારો વિશે જાગૃતતા લાવવાને, માનવાધિકારના સિદ્ધાંતોનું રટણ અને સમર્થન કરવાને, માનવજાતિના માનવ અધિકારોના તમામ પ્રકારના ઉલ્લંઘન સામે લડત, સામાજિક ન્યાયોની સાથે ડિલિવરી અને બોયધરી આપેલ છે. PFHR ભારત બંધારણ અને યુનાઇટેડ નેશન્સના માનવાધિકારના ચાર્ટર હેઠળ જનતામાં સરકારી નીતિઓ અને સામાન્ય માનવી પર તેની અસર વિશે ફિલ્મ અભિનેતા અને PFHRના સંસ્થાના પ્રમુખ રાકેશ પાંડેના માર્ગદર્શન હેઠળ વંચિતોમાં જાગૃતિ લાવવામાં આવી હતી. આ પ્રસંગે PHFR એ તેના આદરણીય પ્રાયોજક સમર્થકો અને શુભેચ્છકોનો આભાર માને છે અને તેમના અમૂલ્ય સમર્થનને સ્વીકારે છે. આ કોન્ફરન્સમાં વિશેષ અતિથિઓમાં જાહેર પ્રતિનિધિઓ, અમલદારો, કાયદા અને સામાજિક ન્યાયના નિષ્ણાતો, બૌદ્ધિકો, તમામ 28 રાજ્યો અને 8 કેન્દ્ર શાસિત પ્રદેશના સામાજિક રાજકીય માનવ અધિકાર ક્ષેત્રોનું પ્રતિનિધિત્વ કરતા શિક્ષણવિદો પ્રતિનિધિઓએ ભાગ લીધો હતો. PHFR ગોવા, દિલ્હી, દેહરાદૂન, શિમલા, ચંદીગઢ, મુંબઈ, બેંગ્લોર, હૈદરાબાદ, રાંચી, રાયપુર, ગાંધીનગર, ગુજરાત, લખનૌ, વિકાસનગર, અમદાવાદ ખાતે માનવાધિકાર અને સામાજિક ન્યાય પર અસંખ્ય સેમિનાર, રાષ્ટ્રીય સંમેલનોનું આયોજન કર્યું છે અને વિશ્વ પર્યાવરણ દિવસ, મહિલા દિવસની પણ ઉજવણી કરી છે. માનવતાવાદી દિવસ, માનવ અધિકાર દિવસ, યોગ દિવસ, આતંકવાદ વિરોધી દિવસ, આરોગ્ય દિવસ, રક્તદાન શિબિરો, સેવ ગર્લ ચાઇલ્ડ ડ્રાઈવ, સ્ત્રી અને પુખ્ત સાક્ષાત ડ્રાઈવ વગેરેનું આયોજન પણ આ સંસ્થા દ્વારા કરવામાં આવે છે. Legal student and I've been following his footsteps since a very long time. So since my inception, he has been a very much inspiration and aspiration for me as well. So on this occasion of Gandhi Jayanti, I also would like to convey my regards to Sri Lal Bahadur Shastri Ji, to the Prime Minister who was never spoken of, the Prime Minister who stood up in the wars and everything as per a part. Also with the topic like social justice. Being a law student, social justice means a very huge contribution to the human society as well. In our constitution itself, there are many of the articles which determine social justice and human rights in search. Human rights has never been defined. Textile ministry ke ye adhikari ji hai. Saab aapki minister mere saath thi. ठीक है, और सभी यहाँ पर आए हुए गणमान्य सभी महापुरुष, आप भी बहुत अच्छा लगा मुझे कि आप पीटे पिलवाते हैं दिव्यांग को, तो ये सब जानकर मुझे बहुत आनंद हुआ है. वैसे तो मुझे 2 मिनट बोलने को कहा है, पर पांडे जी को पता नहीं है कि 2 मिनट भावनागर के लिए कभी प्रॉपर नहीं है, ठीक नहीं है. पर फिर भी आज तो क्या है, नवरात्रि का दिवस है, इसलिए मैं ज्यादा नहीं बोलूंगी. पर आज बापू का जन्मदिन है और हम जानते हैं कि अहिंसा से अंग्रेजों को भगाने का शस्त्र जो विश्व को बताया वो बापू ने बताया. तो बापू को सत सत नमन करते हैं और साथ साथ आज लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जन्मदिन है, उनको भी हम प्रणाम करते हैं. क्योंकि उन्होंने कहा था कि एक सोने का खाना छोड़ दो और सिर ऊंचा रख के चलो. हमें किसी से भीख नहीं मांगनी, हम अपने
अपने पैर पर रहकर जिएंगे और उस समय छोटे बच्चों ने भी सोमवार का उपवास किया था, ये आपको याद होगा। और आज मंगल पांडे जी, क्या बात करूं मंगल पांडे जी, पांडे जी ने तो मंगल जी ने अभी फिल्म से लॉन्च हुए हैं और मैं अनुरोध कृपया जी का रेडी रखे। साथ ही में हमारे बीच में विशाल जी जुटवा गायब है, हैंडसम चेहरा हमारे बीच में लग रहा है। विराज वगैरह जी विशाल ऑफ द दर्द मूवी जी, विराज वगैरह जी, विजय वरदाजा जी प्रेसिडेंट नासा ग्रुप ऑफ एजुकेशन हमारे बीच में है। हमारे बीच में गुजरात पुलिस वॉलीबॉल कॉन्फ्रेंस में गायत्री विश्वकर्मा नेशनल प्रेसिडेंट ऑल इन मीडिया काउंसिल का हिंदी डेली न्यूज़पेपर में अनुरोध कर हमारे ऑनरेबल श्री जितेंद्र सिंह जी जयंती के उपलक्ष्य पर प्रोग्रेसिव फाउंडेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के द्वारा सामाजिक न्याय पर प्रोग्राम रखा गया है। और जैसे महात्मा गांधी जी ने आत्मनिर्भर बनने के लिए उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ स्वदेशी को अपनाया था, अपने देश की मैन्युफैक्चरिंग को अपनाई थी, अपने देश के अंदर बनी हुई चीज़ों को अपनाया था और अंग्रेजों की चीज़ों का बायकॉट किया था, वैसे ही भारत को अगर आत्मनिर्भर बनाना है तो अपने देश को आगे बढ़ाना होगा, अपने यहाँ के प्रोडक्ट्स को आगे बढ़ाना होगा। और दूसरा, हर जाति धर्म का बिना भेदभाव किए देश और समाज तभी आगे बढ़ सकता है कि जब बिना भेदभाव के हम एक दूसरे को प्यार और सम्मान देंगे। और दूसरा कि जो मानव वही मानव होगा जो अपने अधिकारों को जानेगा और दूसरों के अधिकारों के लिए रक्षा करेगा। तो सामाजिक न्याय के इस अवसर पर हम लोगों को उनके अधिकारों के प्रति लड़ने के लिए जागरूक करते हैं, यही प्रोग्रेसिव फाउंडेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का मेन उद्देश्य होता है। मेन मकसद था कि समाज के अंदर जो है आत्मनिर्भर भारत, एक भारत आत्मनिर्भर बने, हमारे जितने भी लोग आए हैं वो सेल्फ अपने द्वारा इन्वेंशंस करें, अपने आविष्कार करें और भारत को जो है आगे बढ़ाने में मैं अपना सहयोग दें। दूसरा उद्देश्य था कि सामाजिक न्याय के प्रति जो लोग हैं जो जागरूक हों। और तीसरा उद्देश्य ये था कि हमारी आज की पीढ़ी के अंदर महात्मा गांधी जैसे महान व्यक्तित्व का और उनके संदेश का जो समाचार है वो छुपना नहीं चाहिए। हमारे कार्यक्रमों के माध्यम से ऐसे समाचार और मैसेज और उनके द्वारा किए गए काम लोगों तक पहुँचने चाहिए। और हमारे अवार्ड के माध्यम से, अमर शहीद मंगल पांडे अवार्ड के माध्यम से ये सूचना देने का मैसेज है कि देश के प्रति समर्पण पे न जाने कितने लोगों ने जान दी है। एक ने अपनी क्रांति की थी मंगल पांडे ने, जिनको फांसी की सजा हुई, और एक महात्मा गांधी जी ने अपने द्वारा क्रांति लाई थी जिनकी गोली मार के हत्या हुई। तो समाज के अंदर सामाजिक न्याय की लड़ाई के जो हीरोज़ हैं उनको समाज न भूले और हम लोग किसी न किसी बहाने अपने इस पीढ़ी को समाज के प्रति जागरूक करते रहें, इसलिए प्रोग्रेसिव फाउंडेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स इस तरह के प्रोग्राम्स का आयोजन करता है। और यही हमारा उद्देश्य होता है कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम अपने सामाजिक न्याय और ह्यूमन राइट्स के प्रति जागरूक करें। मात्रा में हूँ फिल्म प्रोड्यूसर दिव्याबेन पटेल। पहला तो तहे दिल थी दरेक न्यूज नो हूँ आभार मानू छू कि मीडिया छे तो अमे छे। हूँ फिल्म प्रोड्यूसर दिव्याबेन पटेल मारुतिआर बेनर थी। अने आजे खूब ज गर्वनी बात ये थाय छे कि गुजरात नी अंदर कोई एवो हीरो के जे प्रोग्रेसिव ह्यूमन आज प्रोग्राम कर रहा है तो एना माटे आटला मीडिया ने भेगा करी, आटली ऑडियंस ने भेगा करी अने समाज ने सुधारवा माटेना, समाज ने कंईक सारी ओळख आपवा माटेना जे सारा विचारों धरावे छे अने दरेक मीडिया ने पब्लिक ने जॉइन करी अने महिलाओं माटे सशक्तिकरण की भावना दाखवता अमारा प्रेसिडेंट श्री राकेश पांडे जी आ बिरदु झड़प्यू छे। लगभग हूँ 10-11 वर्षथी एमनी साथे आ संस्था साथे जोड़ाई छूँ पण आनी अंदर नित्य नवीनतम हमेशा लोगों ने अग्रेसिव करवा माटेनुं, हमेशा प्रेरणादायी वाक्य बोलवानुं, हमेशा लोगों ने मोटिवेशन करवानुं कार्य अमारा राकेश पांडे करी रह्या छे। तो हूँ खूब ज प्राउड फील करूँ छूँ कि आवी संस्था साथे हूँ जोड़ाई छूँ अने गुजरातनी दीकरी होवा नाते आज गुजरातनी। तो क्या आज से पहले आपको ये जानकारी पता थी? अगर नहीं तो ऐसी ही और जानकारियों के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ कमेंट करना मत भूलिएगा।